हेलो दोस्तों, आज मेरी वाइफ बनाई है पनीर, मस्त एकदम मलाई पनीर और पूरी और साथ में प्याज। तो आज टेस्ट करके देखता हूँ कैसा बना है। बट्टू रुक जाओ, लग तो रहा अच्छा बना होगा। दोस्तों, आपको ये पनीर पसंद हो कमेंट में जरूर बताना। ये मजा आ रहा, एक नंबर बना। दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो हम लोग का वीडियो जरूर सपोर्ट कीजिए मुझे। ठीक है, बाय।